हेलो गाइस, तो आज हम बनाने वाले हैं हमारे ट्रैक्टर के लिए एक मजबूत सी ट्रॉली की चेसिस। इसे बनाने के लिए हमने पीवीसी पाइप की शीट का यूज़ किया है। और गाइस, आपको बैकग्राउंड में कोई अदर नॉइज़ सुनाई देता है तो प्लीज़ इसे इग्नोर कीजिएगा। गाइस, हमारी ट्रॉली की चेसिस लगभग बनकर तैयार ही हो गई है। इसमें मैंने काफ़ी रियलिस्टिक फीचर डाले हैं जो आपको नेक्स्ट वीडियो में इसको मैं पूरा कंप्लीट करके दिखाऊँगा। गाइस, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो कर दीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को कर दीजिए एक लाइक। मिलते हैं किसी नेक्स्ट शॉट में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।